वी आर बैक विथ क्लास 11th पॉलिटिकल साइंस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क लेक्चर 3. ओके, इन द फर्स्ट लेक्चर वी आंसर द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ आवर चैप्टर, दैट इज व्हाई डू वी नीड कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, इन द सेकेंड क्लास we answered the next question of the chapter, that is how to make constitution effective. In this I gave you 5 points and in this I gave you 3 points. Okay, now today our topic for today is how was Indian constitution made, that is making of Indian constitution. Theek hai, today we will try to answer this question. And after that, we will discuss some of the miscellaneous topic and maybe in the next lecture, and then we'll finish off this chapter. Okay, now let's begin our lecture without wasting any time. So our question for today is how was Indian constitution made. Okay, this is our question. Before starting how was Indian constitution made, I just wanted to set a background so that it will be easy for you to understand all the things, the journey of our constitution. Okay, now to make constitution we need a committee. That is, we need a group of people to make constitution, to make anything. Okay? In the same way, to make constitution, we need a committee or a group of people. And what is that called? It is called constituent assembly. So the journey of making of Indian constitution starts from 1934 when M.N. Roy demanded constituent assembly for the first time. M.N. Roy is a prominent figure in communist movement. You will read about it, him, in history. Okay, for now we will keep our focus in political science. Now listen one thing, be careful. You should know, you should have idea of law of connectivity. That is how to connect one subject with other. Now since in arts you will have four core subjects or three or four subjects, basically history, pol science, geography and economics. Okay. Now always try to read these subjects by linking one subject with other. Don't try to read subject separately. For example, when you will read history, you will have suppose you are reading about some king, so you should try to understand the condition of polity, economy and the geography in which the king was ruling. Okay, in this way you will be able to connect all the subjects. Now let's come back to the topic. 1934, M.N. Roy demanded constituent assembly for first time. Okay, in the very next year, what happened in 1935? Indian National Congress demanded
the same thing, that is Constituent Assembly. Okay, now due to this, finally what happened in 1940, that demand was accepted in the form of August offer. Okay, so what happened in 1940? Demand accepted. Who accepted it? The Britishers. And what was the demand? Formation of Constituent Assembly. And finally, this demand was accepted in 1940 in August offer. You'll read about August offer in history, modern Indian history. Now for now, you can Google it out, and if you want to read more about it, you can read about August offer by browsing and trying to via Google. Okay, for now our focus for today is of making of Indian Constitution. So after 1940, 1942, what happened? Cripps Mission came to India, okay, under the leadership of Mr. Cripps. And what Cripps Mission promised? It promised Constituent Assembly just after the war. But Cripps Mission failed. It failed because Jinnah wanted separate Constituent Assembly. Okay, and finally in 1946 Cabinet Mission came and this gave guarantee of India's independence. Okay, now finally Constituent Assembly was set up, and the first meeting of Constituent Assembly took place in December 1946. Okay, who was the interim president? What was the name of interim president of the first meeting of Constituent Assembly? It was Sachidanand Sinha. And later who became permanent president? It was Rajendra Prasad, our first president of India. But in the very first meeting, Muslim League and other princely state decided to boycott this meeting. This meeting, okay. So, just for recapitulating, what happened in 1936? MN Roy ne demand kara Constituent Assembly ke liye, theek hai? MN Roy communist movement ke ek bade jaane pehchane leader hai. ठीक है, फिर सॉरी 1935 में ऐसा हुआ, फिर आई एम सॉरी 1934, ठीक है, जस्ट करेक्ट इट आउट इफ आई मेड द मिस्टेक, सॉरी 1934 में एम एन रॉय ने कंस्टिट्यूएंट असेंबली के लिए डिमांड करा, ठीक है, 1935 में आईएनसी ने डिसाइड किया कि वो कंस्टिट्यूएंट असेंबली का मांग रखेगा,
फिर 1940 में ये डिमांड एक्सेप्ट हो गया इन द फॉर्म ऑफ ऑगस्ट ऑफर। फिर 1942 में क्रिप्स मिशन आता है, ठीक है, और वो कहता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जस्ट आफ्टर द वॉर। लेकिन ये जो मिशन था, इनका जो प्लान था, ये नॉट एक्सेप्टेबल था टू जिन्ना, क्योंकि वो अपना सेपरेट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहते थे, ठीक है। फाइनली और इसी कारण क्रिप्स मिशन फेल हो गया। फाइनली 1946 में कैबिनेट मिशन आया, उसके बाद डिसाइड हुआ कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगा, और ये एक तरीके से गारंटी था इंडियाज इंडिपेंडेंस के लिए, ठीक है। फिर 1946 में पहली मीटिंग होती है, ठीक है, उसके इंटरिम प्रेसिडेंट का नाम क्या होता है, सचिदानंद सिन्हा। फिर जो बाद में परमानेंट प्रेसिडेंट बनते हैं उसका नाम होता है राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। लेकिन इस मीटिंग को अटेंड करने के लिए काफ़ी मुस्लिम लीग के लीडर्स और प्रिंसली स्टेट्स ने मना कर दिया था, ठीक है, बॉयकॉट कर दिया था। तो फाइनली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन गया। अब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना तो उसमें मेंबर्स कितने थे ये बात पता होनी चाहिए आपको। तो उसमें 389 थे, ओके। 389 में 296 जो थे ब्रिटिश इंडिया प्रोविंस के थे, जो कि डिसाइडेड हुआ था एज पर 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। आपने मॉडर्न इंडिया जब पढ़ा होगा तो आपने इस बात गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसमें 296 मेंबर्स थे, ठीक है। और जो बाकी आपके कितने बचे, 93 मेंबर्स बचे, ये प्रिंसली स्टेट्स से थे, ठीक है। अब मोड ऑफ इलेक्शन क्या था, मोड ऑफ इलेक्शन इनका जो था वो था इनडायरेक्ट इलेक्शन, ठीक है, इनडायरेक्ट इलेक्शन था। और इनका क्या था, नॉमिनेटेड मेंबर्स थे ये लोग, दे वे नॉमिनेटेड मेंबर्स। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 389 मेंबर्स थे, जिसमें से 296 प्रिंसली स्टेट्स के, सॉरी 296 ब्रिटिश इंडिया प्रोविंस के थे, जो कि बेस्ड किस पे था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। और बाकी के जो 93 मेंबर्स थे वो प्रिंसली स्टेट्स के थे एंड दे वे नॉमिनेटेड मेंबर्स। जो ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस से थे वो इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू इलेक्ट हुए थे, ठीक है। और रेशियो जो था एक कैंडिडेट का वो था 1 मिलियन पीपल पे, यानी कि हर 10 लाख लोगों पे एक कैंडिडेट, ठीक है। ये था आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, ठीक है। अब ये जो 296 जो सीट्स थे उसका डिस्ट्रीब्यूशन हम जान लेते हैं। दो मेजर पार्टी थी, एक आईएनसी था, दूसरा मुस्लिम लीग था, और तीसरा जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स थे वो थे, ठीक है। अब किसने कितना जीता ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो कांग्रेस 208 सीट जीती थी, मुस्लिम लीग 73 पे ही रुक गई, और बाकी का जो 15 सीट्स बचा वो आपको इंडिपेंडेंट कैंडिडेट था। और मोड ऑफ इनडायरेक्ट इलेक्शन जो था वो था प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन बाय सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, ओके। आई विल टीच यू अबाउट प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिंगल ट्रांसफरेबल वोट इन द नेक्स्ट क्लास, इन द अपकमिंग चैप्टर्स। इट इज़ अ, फॉर नाउ यू शुड नो दैट इट इज़ अ मेथड ऑफ वोटिंग। इतना जान लीजिए वोटिंग करने का तरीका है, जिसके बारे में हम आपको डिटेल से बाद में पढ़ाएंगे। अभी आपको सिर्फ टर्मिनोलॉजी पता होना चाहिए कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट आज भी ये इस्तेमाल होता है किसके इलेक्शन में,
हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन में, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, और कुछ जैसे कि एमएलसी के भी इलेक्शन में इस्तेमाल होता है, ठीक है, लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फॉर श्योर। लेकिन अब क्या हुआ कि ये जो 296 सीट्स थे, पहले 389 था, लेकिन 1947 में क्या होता है, 1947 में एक बहुत ही गलत चीज हो गई। क्या हो गया, पार्टीशन ऑफ इंडिया हो गया, इंडिया एंड पाकिस्तान गॉट सेपरेटेड, ठीक है। तो अब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के भी कुछ कुछ मेंबर्स चले जाएंगे पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, और कुछ मेंबर इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में रह जाएंगे। तो पहले कितने थे, 389 थे, फिर जब ये पार्टीशन हो गया तो इंडिया में कितने बचे, 299, पाकिस्तान में कितने बचे, 90। और एक चीज़, ये जो 389 मेंबर्स था ना, इसमें 15 वुमेन थी, इसमें से एक मुस्लिम थी जिनका नाम था बेगम एहसास रसूल, ठीक है। हाँ, इट इज़ ट्रू दैट मोस्ट ऑफ द थिंग विल नॉट बी फाउंड इन योर एनसीईआरटी बुक, बट इट इज जस्ट फॉर क्रिएटिंग अ बैकग्राउंड, ताकि आपको स्कूल आने का इम्पोर्टेंस पता चले, टीचर की ज़रूरत क्या होती है आपको वो पता चले, ठीक है। सिर्फ इसी कारण कि आप जब अगली बार पढ़ोगे तो आपके पास एक बैकग्राउंड तैयार होगा कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना कैसे। दैट्स वाई आई हैव डेल्ट दिस पार्ट इन वेरी मच डिटेल, सो दैट नथिंग शुड बी लेफ्ट एंड यू पीपल शुड हैव अ ग्रेट अंडरस्टैंडिंग ऑफ वट एवर ऑफ दिस चैप्टर, ठीक है। नाउ, अब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में काम कैसे होता था, वॉज बेस्ड ऑन प्रिंसिपल ऑफ यूनिवर्सिटी प्लस कोहेरेंस, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, मतलब कि डिबेट्स एंड डिस्कशन को काफी प्रायोरिटी दी जाती थी। अब जो है, अब जिस टॉपिक पे हम आ रहे हैं वो ये है कि हमने अभी आपको एक बैकग्राउंड सेट करके दिया है कि 1934 में कैसे एम एन रॉय ने शुरुआत किया, और फाइनली हमारे दिसंबर 1946 में पहली मीटिंग कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की कैसे होगी। पर्पस ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या था, टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम क्या था, टू ड्राफ्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, टू मेक कॉन्स्टिट्यूशन एंड टू क्रिएट कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द कंट्री, ठीक है। ये फोकस था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किस प्रिंसिपल पे बेस्ड थी, डिबेट्स एंड डिस्कशन पे, ताकि हर आइडियाज़ को डिस्कस किया जाए और बेस्ट पॉसिबल कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए जो कि एक्सेप्टेबल हो हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को, ओके। नाउ, फॉलोइंग पॉइंट्स वे केप्ट इन माइंड व्हाइल डिजाइनिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, पॉइंट्स विच वे केप्ट इन माइंड, ठीक है। क्या क्या बातें थी जिसका ख्याल रखा गया था, सबसे पहला चीज, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हैं तो आपका फोकस होता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन सभी लोगों को एक्सेप्टेबल हो। तो उस कोई कॉन्स्टिट्यूशन सभी लोगों को कब एक्सेप्टेबल होगा, जब हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी का कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव उस कमिटी का मेंबर होगा, ताकि ऑन द बिहाफ ऑफ ऑल दोज पीपल दैट रिप्रेजेंटेटिव विल रेज देयर वॉइस, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इस चीज़ का ख्याल रखा गया, लोग डिफरेंट रिलीजन से थे, 28 शेड्यूल कास्ट से थे, और आईएनसी जो कि ऑलरेडी वाज अ वेरी डाइवर्स पार्टी, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के रिलीजन के लोग पहले से प्रेजेंट थे, तो जाहिर सी बात थी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने
स्पेशल केयर टुक स्पेशल केयर ऑफ डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया। और ऐसा क्यों किया? टू सर्व द इंटरेस्ट ऑफ ऑल सेक्शन ऑफ सोसाइटी। यहाँ तक कि 1947 के टाइम में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 15 वुमेन थी। दैट इज अ वेरी ग्रेट थिंग। ठीक है, अब जो नेक्स्ट पॉइंट है जिसका ख्याल रखना है, प्रिंसिपल ऑफ डिलिब्रेशन। जैसे कि मैंने आपको बताया, डिबेट्स एंड डिस्कशन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया था। हर एक टॉपिक को बहुत ही डिटेल वे में डिस्कस किया गया था। ठीक है, और ये जो डिबेट्स और डिस्कशन था, ये ओपन टू मीडिया था, ओपन टू पीपल था। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ डिलिब्रेशन की जब हम बात करते हैं, तो एवरी इशू वॉज ऑलमोस्ट एवरी इशू मैं कहूँगा एवरी इशू विल बी नॉट राइट टर्म। ठीक है, तो ऑलमोस्ट एवरी इशू वॉज डिस्कस्ड। ठीक है, सभी इश्यूज को डिस्कस किया गया था और फोकस ये था कि इंटरेस्ट ऑफ होल नेशन जो होगा दैट वुड बी द प्रायोरिटी ओवर इंडिविजुअल इंटरेस्ट। कि ख्याल इस बात का रखा गया था कि इंडिया के इंटरेस्ट में बेस्ट क्या है, ना कि आपके और मेरे हक में। किसी एक आदमी के बल के हक ख्याल नहीं रखा गया था, कंट्री एज अ होल सोचा गया था। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया था वाइल मेकिंग कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, और एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, नो इंटरेस्ट is greater than national interest। आपके कंट्री के इंटरेस्ट से ज़्यादा ज़रूरी चीज़ कुछ भी नहीं है। ठीक है, इसी प्रिंसिपल पे हमारी आर्मी काम करती है कि वो लड़ाई करते हैं हमारे एनिमी कंट्रीज़ के साथ, एंड वो अपने बारे में कम देश के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। और वो एक मिनट के लिए भी नहीं सोचते हैं कि देश के लिए अगर जान देनी पड़ी तो कोई बात नहीं है। ठीक है, एंड इट इज़ अ वेरी प्राउड मोमेंट फॉर एवरी आर्मी मैन टू गिव और टू सैक्रिफाइस हिज लाइफ फॉर द सेक ऑफ हिज कंट्री। ठीक है, एंड वी शुड ऑलवेज गिव रिस्पेक्ट टू आवर आर्मी पीपल, नॉट आर only army people, everyone who is contributing to this country in one way or another, our teachers, doctors especially in this situation of COVID-19, they are playing a very great role, and at the same time the health workers, the medical shop owners and all those people. So everyone should take care of one thing, that is no interest is greater than national interest. और engagement, इतना सारा engagement क्यों किया गया? For public reasons. ठीक है, ताकि लोगों को पता चले और लोगों के views जाने जा सके। ठीक है, the focus was on to know the views of the people and design the constitution according to the need and demand of people, okay, to serve the interest of the country and to serve the interest of the countrymen. That's all for the next point which was taken care of, that is principle of deliberation. Okay, jo teesri cheez hai, that the third point, that is inheritance of national movement. ठीक है, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना, इट इज जस्ट नॉट अबाउट रूल्स एंड प्रोसीड्योर्स। ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशन तक कॉन्स्टिट्यूशन समेत
समिति नहीं है, ठीक है। तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन का बाउंड्री कहाँ तक जाता है? तो फोकस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वाज ऑन टू फुलफिल प्रॉमिसेस डन टू पीपल विच दे ड्रीम्ड ऑफ ड्यूरिंग नेशनल मूवमेंट। ओके, जैसे कि इक्वालिटी, लिबर्टी, डेमोक्रेसी। देखिए, जब हम लोग ब्रिटिश रूल में थे तो हमने बहुत बार स्ट्रगल किया इंडिपेंडेंस के लिए, तो हमारे कुछ एस्पिरेशंस थे जिसके लिए हम लड़ रहे थे। वी वेर फाइटिंग फॉर इक्वालिटी, वी वेर फाइटिंग फॉर लिबर्टी, वी वेर फाइटिंग फॉर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। तो जब हमने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो हमने इन सभी चीज़ों का ख्याल रखा, क्योंकि पर्पस ऑफ फाइटिंग विद ब्रिटिशर्स वे दीज थिंग्स। एंड इवन आफ्टर फाइटिंग फॉर सच अ लॉन्ग टाइम वी आर नॉट गेटिंग दिस, देन द सोल पर्पस ऑफ फाइटिंग इज नॉट गेटिंग सर्व्ड। एंड दैट इज व्हाई व्हाइल मेकिंग कॉन्स्टिट्यूशन द डिमांड एंड द प्रोमिसेस विच वेयर डन टू द पीपल एंड विच दे ड्रीम्ड ऑफ वेयर केप्ट इन माइंड एंड पीपल वेयर प्रोवाइडेड विद दीज ड्रीम्स इन रियालिटी। ठीक है, दैट इज people wanted equality, they got equality, people wanted liberty, they got liberty, people wanted democracy, they got democracy। तो जो उनका ख्वाब था उसको सच बनाने का कोशिश हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने करा इन द फॉर्म ऑफ इक्वालिटी, लिबर्टी, डेमोक्रेसी, फ्रैटर्निटी एट्सेट्रा। ठीक है, तो नेशनल मूवमेंट के जो आइडियाज थे उनको हमने ड्रीम से रियलिटी में कन्वर्ट किया। ठीक है, फिर जो फोर्थ पॉइंट था जिसका ख्याल रखा गया वो था इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट का। ठीक है, इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट का मतलब क्या है? दो चीजें, गवर्नमेंट जो है मस्ट बी डेमोक्रेटिक, गवर्नमेंट को डेमोक्रेटिक होने की जरूरत है। गवर्नमेंट मस्ट वर्क फॉर वेलफेयर ऑफ पीपल। तो दो चीजों पे फोकस करना होता था। इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट का एम क्या होना था? कि गवर्नमेंट जो हो डेमोक्रेटिक हो और गवर्नमेंट जो है वेलफेयर ऑफ पीपल के लिए काम करे। तो ये कब पॉसिबल था? जब इंस्टीट्यूशन विल हैव राइट बैलेंस। तो इन सभी ड्रीम्स एंड एस्पिरेशंस को पूरा करने के लिए हमें सही इंस्टीट्यूशन की जरूरत है। तो इसको प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास क्या था? जो इंस्टीट्यूशन हमने तैयार किया वो था पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, एंड फेडरल अरेंजमेंट ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, ताकि वेलफेयर ऑफ पीपल का ख्याल रखा जा सके। ठीक है, थोड़ा सा इन शॉर्ट आई विल एक्सप्लेन यू अबाउट द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। दो चीजों का ख्याल रखना है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हेड ऑफ स्टेट जो होता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, हेड ऑफ गवर्नमेंट जो है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। ठीक है, और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है दे आर कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू लोकसभा। ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स
जो हैं उनको कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होना है लोकसभा। जैसे कि अगर एक आदमी से गलती हुई तो सबको गलती मानना है, एक आदमी ने सही किया तो सबको उसको सही कर मानना है, ठीक है। ओके, अब फेडरल अरेंजमेंट में क्या है? हाँ सॉरी, यस, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में इतना ही है ना। फेडरल अरेंजमेंट में हमें पांच चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। पहला है कि देयर शुड बी डिवीजन ऑफ पावर, मतलब डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर शुड बी देयर। सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी देयर, कि कॉन्स्टिट्यूशन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, कोई गवर्नमेंट भी कॉन्स्टिट्यूशन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसी कारण जब मान लीजिए कभी कॉन्स्टिट्यूशन जो आपकी गवर्नमेंट है वो कोई गलत कानून बनाती है तो जुडिशरी के पास ये ऑप्शन है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन जो लॉ बनाया गया उसको स्ट्रक डाउन कर दे इफ़ दैट लॉ इज़ वायलेटिंग द प्रिंसिपल्स ऑफ एंड प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन सुपरमेसी दूसरी चीज़ है। तीसरा है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी रिटन, फेडरल कैरेक्टरिस्टिक है। चौथा कॉन्स्टिट्यूशनल रिजिडिटी, कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी रिजिड। पांचवा अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट्स, इट इज लिंक्ड विथ सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इज लिंक्ड विथ अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट्स, ठीक है। सो वी आर गोइंग टू स्टॉप हियर। वी हैव ट्राई टू आंसर द थर्ड क्वेश्चन ऑफ द चैप्टर। वी विल स्टॉप हियर। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस सम ऑफ द मिसलेनियस टॉपिक्स, दैट इज सम ऑफ द प्रोविजंस व्हिच हैव बीन टेकन फ्रॉम द डिफरेंट कंट्रीज, एंड वी विल डिस्कस अबाउट ऑल दोज इन द नेक्स्ट क्लास। फॉर नाउ वी आर गोइंग टू एंड हियर। थैंक यू फॉर टुडे। नाउ